व्यूअर्स, आज की वीडियो हम मुख्तलिफ बनाने जा रहे हैं। पहले जितनी भी वीडियो थी उन तमाम वीडियो से आज हम समझाएंगे आपको कि बर्ड मार्केट जो है वो किस तरीके से काम करती है। बर्ड मार्केट क्या है कि इस वक्त सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आ रहा है वो बर्ड को बेचने में आ रहे हैं, यानी बर्ड की मार्केट के अंदर प्रॉब्लम आ रहा है। लोगों को बर्ड सेल करना नहीं आ रहा, लोगों को समझ नहीं आ रही कि किस स्टेज पर उन्होंने बर्ड खरीदना है और कितनी कीमत का खरीदना है। ये चीज़ें जो है लोगों को समझना ज़रूरी है। इससे पहले आज से 2 साल 3 साल पहले लोग लालच में आया और लोगों ने गलत टाइम पर बर्ड ख़रीदा और महंगे दामों ख़रीदा। तो आपने बर्ड किस वक्त ख़रीदना है? आपने बर्ड ख़रीदना है कि आप कम से कम जाके जनवरी फरवरी में जब फर्स्ट भीड़ आ जाए, सेकंड भीड़ आना शुरू हो जाए, उस वक्त आपने बर्ड जो है ख़रीदना है। आपने शुरू के अंदर जो है लोग कहते हैं कि फर्स्ट क्लास का बर्ड ख़रीदें, उस वक्त आप बर्ड बुक ना करवाएं। बर्ड को कभी बुक ना करवाएं। बर्ड को बुक करवाने वाला जो है सिस्टम अब ख़त्म हो गया, वो कभी ना करवाएं। क्योंकि इस वक्त जैसे किसी बर्ड का अगर रेट अच्छा चल रहा है तो अगर हम वो बर्ड बुक करवा लेंगे और जब हम फर्स्ट क्लच उस रेट से ले लेंगे तो सेकंड क्लच में जाके पता लगता है कि उसका रेट डाउन हो गया। तो अभी बर्ड आपने लिया नहीं होता और उसी वक्त बर्ड जो है वो नीचे आ जाता है। इट मीन्स अगर आपने 10 लाख का बर्ड ख़रीदा है तो पता ये लगता है कि 2 महीने के अंदर जिस तरह इस मरतबा हुआ कि आपका बर्ड ही 10 लाख से 5 लाख पर आ गया। तो सही वक्त पे आप जो है वो बाइंग करें ताकि फ़र्स्ट टाइम पे आपका जो है वो नुकसान ना हो। आप उस वक्त बाइंग करें जब बर्ड्स मार्केट में भरपूर मौजूद हो और आप अपनी मर्ज़ी का अच्छा बर्ड और अपने अच्छे रेट, अपनी मर्ज़ी के रेट पे ले सकें। ये थोड़ा सा आपने ध्यान में रखना है। 2022 से पहले बर्ड की मार्केट क्यों स्टेबल थी, वजह क्या थी, उसको थोड़ा सा अभी यहाँ पर बयान करेंगे कि अगर आप 22 से पहले देखें तो बर्ड जितना भी आता है, ठीक है जी, कुछ लोकल बर्ड के अलावा जैसे रिंग नेक या रहा है वो भी ग्रीन वाला, उसके अलावा जितना भी बर्ड आता है वो सारा बाहर से इम्पोर्ट होकर आता है। जैसे बर्ड इम्पोर्ट होता है तो इम्पोर्टर लेके आता है, तो इम्पोर्टर बर्ड को अभी वहाँ से बुक करवाता है और उसकी तस्वीरें वगैरह पहले से ही ब्रोकर को और जो बड़े फार्मर या बिल्डर होते हैं उनको बताना शुरू कर देता है। अब इसमें एक हाइप क्रिएट हो रही होती है। ब्रोकर बार बार पूछ रहा होता है इम्पोर्टर से बर्ड आ रहा नहीं आ रहा, बर्ड आ रहा नहीं आ रहा। इसी तरह बिल्डर भी बार बार पूछ रहा होता है कि बर्ड आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो जैसे ही बर्ड इम्पोर्टर के पास आता है तो बर्ड इम्पोर्टर जो होता है पहले ब्रोकर को नहीं बताता, वो पहले बताता है बिल्डर को। और कौन से बिल्डर? जो अच्छे बिल्डर हैं, जो उनको अच्छे पैसे दे सकते हैं, ठीक है जी, जो कीज़ होते हैं, हम आम बंदों को वो नहीं बताते। तो जब बर्ड आता है तो बर्ड हर तरह का होता है, अच्छा बर्ड भी होता है, नॉर्मल भी होता है, ख़राब बर्ड भी होता है। तो अब ये जो बिल्डर होता है इसमें से अच्छा बर्ड वो छांट लेता है, जिसको ये कहते हैं कि हमारे पास हाई क्वालिटी का बर्ड है, ब्लड लाइन बड़ी मजबूत है, बड़ा कुछ ये है वो है, फलाना कुछ बातें आप सुनने में आती हैं। तो अब ये खरीदता है। इम्पोर्टर इसको पहले क्यों बताता है? क्योंकि इम्पोर्टर चाहता है कि वो अपने बर्ड का अच्छे से अच्छा जो है वो दाम ले ले। तो इम्पोर्टर जो है वो इस बिल्डर को ये बर्ड देता है। ये सियाना बनता है कि मैं बर्ड छांट के लूँगा, और इम्पोर्टर से ज़्यादा सियाना होता है। वो अगर 50,000 का बर्ड लेके आता है तो इसको लाख का 2.5 लाख का वो टेक देता है, ठीक है जी, बर्ड की क्वालिटी देखते देखते। तो इम्पोर्टर क्या करता है कि अगर वो 200 बर्ड लेके आया है, इस बिल्डर को उसने 50 बर्ड देना है छांटी का, तो वो अपने 50 बर्ड के अंदर पिछली अपनी सारी कीमत जो है वो पूरी कर लेता है। अब उसके बाद 150 बर्ड बच जाता है। यहाँ ब्रोकर उसके पास होते हैं उसके हाथ में, और 15 से 20 ब्रोकर होते हैं, समटाइम 30-30 ब्रोकर भी होते हैं। अब हर ब्रोकर को ये 4-4, 5-5 पीस देता है, इससे ज़्यादा नहीं देता। और उन ब्रोकर को वो टाइम भी दे देता है, क्योंकि जो ब्रोकर होते हैं इनके पास इतना पैसा नहीं होता। तो वो कहता है चलो ठीक है, आप ये बर्ड बेच दें या कुछ पेमेंट लगा दें, कुछ बाद में, इनकी आपस में डील होती है। अब ये जो ब्रोकर होता है इसके हाथ में कई बिल्डर होते हैं। अब इसको ब्रोकर ने पहले बता रखा होता है कि बाहर से बर्ड इम्पोर्ट हो गया रहा है, इम्पोर्ट हो गया रहा है। तो बर्ड जो है वो 100-150 होता है, यहाँ लेने वाले लोग भी 100-150 होते हैं। तो वो कहता है कि मुझे दे दे, वो कहता है मुझे दे दे। अब ब्रोकर ये देख रहा है कि कितनी ज़्यादा हाइप क्रिएट हो रही है। जितनी हाइप क्रिएट होती है उतना ही महंगा बर्ड बेच देता है। ब्रोकर भी इम्पोर्टर से कम नहीं है, ये भी जितने का बर्ड इससे लेता है इतने का बर्ड बेच देता है। अगर इम्पोर्टर अगर बर्ड के ऊपर 50,000 वाले पे 50,000 कमा रहा है, लाख वाले पे लाख कमा रहा है, तो ब्रोकर भी घट नहीं है, वो भी इतने कमा जाता है। ज़्यादा बर्ड सेल हो तो थोड़ा सा, लेकिन पर पीस कम से कम 50-60 हज़ार ये लोग कमाते हैं। अब ये बिल्डर के पास बर्ड आ गया, यहाँ भी बिल्डर के पास आ गया। इसके पास जिस रेट से आया, ब्रोकर बीच में आ गया, ब्रोकर ने इसको इससे भी ज़्यादा महंगा दे दिया। अब ये बड़ा बिल्डर है, ये जब ब्रीड कराएगा तो लोकल बर्ड्स क्या है कि इसको ज़्यादा रेट में सेल करेगा, यानी लाख से 2.5 लाख का लिया तो लाख से 5 लाख का बेचेगा। ये भी फिर लोकल जैसी बात है, इसको लाख से 3 लाख में मिला, ये लोकल ब्रीड करा के बेचारा बेचेगा। तो इस वक्त इसकी ब्रीड भी आ जाएगी, इसकी भी आ जाएगी, लेकिन इसका इतना नाम नहीं है तो बेचारा ये उस रेट से नहीं बेच सकेगा जिस रेट से ये बेच देगा। तो ये भी एक फ़र्क आ जाता है, जिसमें हम लोग अक्सर ही सुन रहे होते हैं कि जो बड़ा फार्मर होता है उससे लोग महंगा बर्ड ले लेते हैं, महंगा बेच देता है। जो छोटा फार्मर उससे लोग महंगा बर्ड नहीं लेते। क्या उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं होती, क्या बर्ड उसके ऐसे हैं वैसे हैं, सो बातें होती हैं। लेकिन वो ऐसी बात है जैसे कुछ बर्ड के पैसे होते हैं, कुछ नाम के पैसे होते हैं। तो ये चीज़ें भी चलती हैं साथ साथ। तो अब इन शॉर्ट ये कि ये 1 साल, 2 साल, 3 साल,
5-6 साल का प्रोसेस होता है और बर्ड जो है नीचे आते आते रेट डाउन करता होता है, और यहाँ भी नीचे आते थे रेट डाउन होता है, और ये सिलसिला चलता रहता है। फिर ये एक कॉमन ब्रीडर के पास आता है, न्यू फेंसेस के पास आता है, इनसे फिर बर्ड बिकता नहीं है। ये फेसबुक पे ट्राई करते हैं बेचने की, लेकिन इनसे बिक नहीं रहा होता, तो देन फिर ये लोग जाल वाले को जाकर बेचना शुरू कर देते हैं। आम मार्केट के अंदर जो लोकल मार्केट लगते हैं, मुल्तान, लाहौर, कराची में, उसमें बेचते हैं। कुछ ये जो कॉमन ब्रीडर होते हैं इनके पास टाइम नहीं होता, तो ये लोग जाके शॉपकीपर को दे देते हैं। शॉपकीपर जो है वो फिर आम होम फैंसियर, कुछ लोग घरों में शौक के तौर पर रखते हैं, उन्हें बर्ड दे देते हैं, और कुछ बर्ड फिर ये एक्सपोर्टर को भी दे देते हैं। लेकिन अब जब बर्ड एक्सपोर्ट होता है वो 5,000 से ऊपर का, पर पीस 5,000 से ऊपर ये एक्सपोर्ट करते नहीं है, क्योंकि जो इंपोर्टर होते हैं वही एक्सपोर्टर होते हैं। तो ये करोड़ों की गेम कर रहे होते हैं, क्योंकि इनके पास थोड़ा रिस्क भी होता है, क्योंकि जितना भी बर्ड है उसमें लीगली तो पाकिस्तान से जाता नहीं है, सारा ये इलीगल काम होता है। तो उसमें बर्ड पकड़ा भी जा सकता है, उसमें बर्ड जो है जिस तरह लेके जाता छुपा के बर्ड मर भी सकता है। समटाइम ऐसा भी होता है कि पूरी की पूरी जो है लाट मर जाती है। तो इसके ऊपर क्योंकि हाई रिस्क होता है, तो इसलिए ये जो बाहर जिस रेट से बर्ड देना होता है उससे कम से कम भी ये 3 पे डिवाइड करने के बाद उससे वो बर्ड खरीदता है। यानी बाहर अगर 15 का देना तो यहाँ ये उसको 5 पे खरीदेगा, ठीक है। बाहर अगर इसने 1.5 लाख का बेचना है तो यहाँ पर 50 का लेगा, क्योंकि उसमें वो बीच वाले हाई रिस्क भी ले रहा होता है, फिर देने वो अपना प्रॉफिट भी ले रहा होता है। अगर वो 5 वाला बर्ड वहाँ 10 का बेचेगा, तो अगर बीच में बर्ड मर गया तो उसको तो कोई प्रॉफिट ही नहीं होगा। तो ये वजह होती है कि एक्सपोर्टर कम रेट पे लेता है, और एक्सपोर्टर यहाँ देता आपको ज़्यादा रेट पे। क्यों? क्योंकि रेयर मोटेशन होती है, हर बंदा लेना चाह रहा होता है, तो इसलिए फिर इंपोर्टर जो है वो ज़्यादा रेट आपसे ले लेता है और ज़्यादा कमा लेता है। अब आपकी मौजूदा सूरत हाल देखें तो इस वक्त भी इंपोर्टर के पास इंपोर्ट का बर्ड आया हुआ है, लेकिन पिछले 6 महीने से मार्केट डेड है, तो वो इंपोर्ट वाला बर्ड आगे बिक ही नहीं रहा। वो इंपोर्टर उसको रख के बैठा हुआ है, जिसमें उसका बर्ड मर भी रहा है, और वो कम रेट करके बेच रहा है, क्योंकि अब जितना रेट उसने पहले कमाया उस रेट पे बर्ड नहीं बिक रहा। मार्केट को देखते हुए इंपोर्टर जो है बर्ड लेके आता है। मजीद अब बर्ड इंपोर्टर इंपोर्ट नहीं करेगा अगर वो अक्लमंद होगा, वरना उसको नुकसान होगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और मजीद आपको समझाएंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।